and digital transformation. In 2020, the Indian government introduced a national education policy with a forward-looking vision to leverage technology into education. And to have a discussion on this topic, I would request my colleagues Jyoti Kiran and Gagandeep Chauhan to please come on stage. Government introduced the National Education Policy with a forward-looking vision to leverage technology into education. Now I request my panelists to please come on stage. First we have Hitesh Madan, co-founder Hit Bullseye. Welcome, sir. Next we have Kamal Bajera, CEO and founder TCY Online. Welcome, sir. Next we have Pavan Kumar, Associate Director, Palaksha University. Welcome, sir. Our session is NEP and Digital Transformation. Over to you, Jyoti Kiran and Gagandeep Chauhan. Thank you, Sarab. Start with the session because it's about National Education Policy and NEP and the digital transformation. Madan sahab, sabse pehle aapse hi shuruaat karna chahunga. Aur kyon karna chahta hu main bata deta hu, kyunki aap formal education aur online education dono hi mode mein aap abhi kaam kar rahe hain, aapki organization kaam kar rahi hai. National Education Policy ka perspective hum log kafi der se baat kar rahe hain isko lekar, aur aap kyunki dono cheezon ko tackle kar rahe hain. आप स्कूल में आने वाले बच्चे को भी टैकल करते हैं और उस बच्चे को भी टैकल करते हैं जो ऑनलाइन आपके पास आता है एग्जाम्स क्लियर करने के लिए, ट्रेनिंग लेने के लिए. नया फ्रेमवर्क जो आया 2020 में और उसके बाद जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उसको किस तरीके से आप देखते हैं? देखिए, जिस तरीके से गवर्नमेंट और हम एज ए कंट्री, पहले बात में थोड़ा सा डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के बारे में बात करना चाहूंगा जी, कि इंडिया एज ए कंट्री, अच्छी बात यह हुई कि जब हमने आईटी को आउटसोर्स शुरू किया और एक एक्सपोर्ट का जरिया बना और इनकम का जरिया बना गवर्नमेंट के लिए, इंडिया के लिए, कंट्री के लिए, तो हमने उस टेक्नोलॉजी को खुद यूज करना शुरू किया, अडॉप्शन शुरू की. आप देखिए, वी आर अमंग द, व्हेन इट कम्स टू डिजिटल अडॉप्शन इन द वर्ल्ड जी, वी आर वन ऑफ द पायनियर्स. आज हम डिजिटली ट्रांसफॉर्म्ड हैं कंप्लीट पेमेंट्स और बैंकिंग में. तो ये बहुत अच्छा स्टेप है कि जब हम एनईपी के साथ आज हम डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की बात कर रहे हैं, बिकॉज यही फ्यूचर है. यही एक वो पॉइंट है जो हमें इस कंट्री को नेक्स्ट लीप दे सकता है. अभी बहुत चैलेंजेस हैं, लेकिन आई थिंक अगले 10 साल एनईपी जिस तरीके से बात कर रही है, चाहे वो हाइब्रिड लर्निंग की हो, ऑनलाइन रिसोर्सेज की हो, टीचर ट्रेनिंग की हो, असेसमेंट्स की हो, हम एजुकेशन 4.0 की बातें कर रहे हैं, और मुझे लगता है कि ये दूर नहीं है कि अगले 10 साल में हम जो हम हमारा एक डेमोग्राफिक डिविडेंड है उसको अगर हम एजुकेशन के साथ जोड़कर एनईपी को इंप्लीमेंट करके हम बहुत अच्छा डिविडेंड रीप कर सकते हैं. बिल्कुल. ज्योति जी, वडेरा जी, सिंस यू डील विद एलिमेंट्री स्कूल एजुकेशन, सो यू हैव अ चेन ऑफ स्कूल बाय द नेम ऑफ माइंडट्री. I want to know what's so different in your schools and why anybody should bring their kid to your school and how they are different from other schools. Mindtree, okay. Yeah. You okay. Have a chain of schools by yeah. the name Mindtree. Under the name Mindtree. I just want to understand what is different in Mindtree schools when you compare it with others. Okay, two, three things. One is when we started our first school in 2005, so we came from the competitive background. So we were more alert and we were more open to change and accept new things. Trust me, I'll give one example. When we got our IIT Mandi school, we have one school with co-branded with IIT Mandi, and their director, Sir Professor Gonzalez, asked me only one question. He said, you know, these students we have in the villages around Mandi, because that is in Kaman, which is 40 minutes from Mandi. He said, how you are going to ensure? We said, sir, aap mujhe bachcha dijiye bas. Aap hamare school mein aaiye aur
हमारे ड्राइवर्स के बच्चों को आप देखिए, अगर आपको हम बताएं ना ये ड्राइवर के बच्चे हैं, आप मेकआउट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि हमें लगता है कि एजुकेशन का एक जो हमारा बैकग्राउंड है, फैमिली बैकग्राउंड है, उससे काफी संबंध है। तो हमने वहां पर कोशिश की कि हम होमवर्क पे ज्यादा डिपेंडेंट ना रहें, लैंग्वेज स्किल्स पे हमने फोकस किया, स्पोर्ट्स। तो ओवरऑल आई थिंक ये जो सारा प्रोसेस है स्कूल में, अगर मैं समझूं, एक चीज जो मैं, आपने एक टॉपिक जो टच किया, मैं उसको और थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहूंगा कि हम थोड़े से प्रोसेस सेंट्रिक टीचिंग में यकीन करते हैं। और यहाँ कुछ लोग एग्री होंगे, कुछ डिसएग्री होंगे। और जब नियति मैम यहाँ थे तो क्वेश्चन वही था कि टीचर क्यों नहीं बन रहे हैं सोसाइटी में। अब उसको चेंज करना एक बहुत लंबा प्रोसेस है, एक एक युग चाहिए, एक जनरेशन चाहिए जिस थॉट प्रोसेस को चेंज कर सके। लेकिन आज हम एक एवरेज प्लस टीचर से बेस्ट टीचिंग कैपेबिलिटी कैसे निकाल सकते हैं, आई थिंक उस पर जब हम फोकस करें तो वहां पर कहीं हम काफी स्कूल से आगे हैं। वढेरा जी, बिकॉज यू आर डीलिंग विद ऑनलाइन थिंग्स एंड TCY ऑनलाइन विच हैज मिलियंस ऑफ सब्सक्राइबर्स एंड ऑल अदर थिंग्स, बट जब हम लोग टेक्निक्स की बात करते हैं, AI का टर्म अब शुरू हो गया है, उसमें ऐसी कौन सी टेक्निक्स हैं जो आपको लगता है कि हाँ इन्हें हम इनकॉर्पोरेट करेंगे फ्यूचर के लिए, हम कहीं ना कहीं रेडी कर रहे हैं? या सो इफ आई हैव टू गिव दिस आंसर इन टू वर्ड्स, माई आंसर वुड बी डेटा एनालिटिक्स। ओके, बिफोर आई एक्सप्लेन, बिफोर आई गेट इन टू हाउ एनालिटिक्स कैन हेल्प आर चिल्ड्रन, स्कूल चिल्ड्रन और यू नो कॉलेज स्टूडेंट्स, तो दो चीजें हैं इसमें। आई ऑलवेज ले मोर इम्पॉर्टेंस देन परफॉर्मेंस ऑन whether the child is getting into the right field or not, so, and analytics can play a very key role in that. Isse pehle wale session mein, it was a very intriguing session for me, so sports ki bhi bahut discussion hui. Let me take a small example, although not small, the answer is going to be a little longish. Sports hi leta hun. Is hall mein, is room mein, I think many people are wearing smartwatches, okay? Some of us are also wearing smartwatches. So this phenomenon started 8-10 years. So now most of us know how many calories we are burning every day, how many steps we take, the distance we cover, what our sleep pattern is, what kind of surface, pulse rate and everything. Right. So you will not imagine it has improved the lives of billions of people on this earth. दीज एनालिटिक्स। एक स्टेप ऊपर चला जाता हूँ, यंगस्टर्स को शायद पता होगा, आजकल काफी एथलीट्स एक फिटनेस बैंड पहनते हैं, वूप, एंड देर आर सम अदर कंपनीज ऑल्सो। ओके, सो इन एडिशन टू द पॉइंट्स आई जस्ट मैंशन, इट इवन टेल्स यू आपका मस्क्यूलर लोड कितना है, आपके स्ट्रेन लेवल्स क्या हैं थ्रू आउट द डे, और आपकी रिकवरी पूरी हो गई है नहीं। ठीक है, जस्ट इमेजिन, एक और लेवल आगे ले चलता हूं। अगर हम लोगों ने फुटबॉलर्स और क्रिकेटर्स देखे होंगे खेलते ग्राउंड में, यू माइट हैव नोटिस देर इज अ स्मॉल बल्ज कमिंग आउट हेयर फ्रॉम द टी शर्ट्स, सो देर इज अ स्मॉल डिवाइस दैट्स कॉल्ड प्लेयर ट्रैकिंग डिवाइस। सो ऑल इट डज इज, जब वो प्लेयर खेल रहा होता है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, जैसे इन दोनों गेम्स की बात कर लूं, मोर देन वॉट द फास्टेस्ट स्पीड ऑफ द प्लेयर इज, उसकी एक्सेलरेशन क्या है, क्योंकि फ्रॉम वेयर ही स्टैंडिंग टू वेयर ही गेट्स व्हेन द बॉल इज देयर, वो कितनी जल्दी कर सकता है, देन हिज हाइड्रेशन लेवल, हिज फिटीक लेवल। सो ये सारा रियल टाइम उसके कोचेज और मैनेजमेंट बैठ के देख रही है। अब जस्ट इमेजिन दीज 3-4 थिंग्स दैट आई हैव जस्ट यू नो एक्सप्लेन्ड, इससे कितने ही सैकड़ों प्लेयर्स और स्पोर्ट्समैन की परफॉर्मेंस एनहेंस हो रही है। ठीक है, ये तो एंड इफ यू नोटिस दे आर नॉट कॉन्शियसली पुटिंग एनी डेटा, फीडिंग एनी इंफॉर्मेशन, इट इज जस्ट अ वेरिएबल दैट दे हैव ऑन देयर बॉडी, एंड द डेटा पॉइंट्स, द ट्रेल ऑफ डेटा दैट इज कैप्चर्ड, सो द इनसाइट्स और द इंफॉर्मेशन दैट इट प्रोड्यूसेज, इट बिकम्स सो वैल्यूएबल फॉर एन एथलीट दैट द लेवल कैन चेंज। अब इन एडिशन टू दिस,
देर आर सम गेम्स जिसमें इक्विपमेंट भी होता है, लेट्स से क्रिकेटर, ठीक है, बैट है, ए स्मॉल आईओटी स्टिकर कैन बी पुट ऑन अ बैट, ठीक है, वो ये सारा टाइम जो वो आईओटी इट्स थ्रू ब्लूटूथ, इट्स कनेक्टेड टू अ मोबाइल फोन एंड हिज कोचेज आर वॉचिंग इट रियल टाइम द परफॉर्मेंस एंड द प्लेयर कैन वॉच लेटर ऑन लाइक किस फोर्स से वो स्ट्रोक जा रहा है. मैं थोड़ा सा एज अ होल अगर हम बात करें तो एवरीथिंग इज कैलकुलेटेड. सो स्टूडेंट लाइफ में इसकी एग्जैक्ट टुडे वी आर ऑन द फोर्थ सीजन 4, हो सकता है सीजन 8 में जब हम बैठे हों तो यही एग्जाम्पल्स हम स्टूडेंट की बात कर रहे हो कैसे स्टूडेंट्स की लाइफ चेंज हो गई हैं. दैट वॉज माई इंटेंशन ऑफ ब्रिंगिंग the example or the parallel of sports into I want to add one point to this, sir. You run around 1500 centers across the country and around 200 abroad, so you have a huge data of the students. So how you, what is what are the measures which you take for the privacy of the data of the students? Of course, you know, that is one it's of a huge issue of the privacy of the data. Of course, that is the understanding between us and our partners. You are very right. So through these 1500 centers, we are catering to a little over 2.5 lakh students. So that is the very essence of the nature of our business, the data privacy. Okay. So there are multiple levels of, you know, privacy, multi levels of security that happens, you know. So earlier, you know, people used to have their own servers also, but things have changed. Now everything has gone on cloud and the security levels are at multiple levels. So that is becoming less and less. Of course, there's always a risk, there's always a sword hanging, but I think more and more, you know, cyber the organizations like us, so cyber security is one of the key things because right the, you know, Pavanji, coming to you, Palaksha University, because after all these two steps, first school, then online classes, then CAT, CLAT, everything is clear, then the student will come to you obviously. And when we are talking about national education policy and the digital transformation, how you see that as an associate director of a university and a in private sector, are you incorporating all these things in that, or are you trying to do that in your university, and how? Yeah, so I think technology is really becoming a very, very important and essential part of everything. So right. Now we are talking about education of today, it is essentially digital education, right? It is impacting the way we are teaching, it is impacting the curriculum what we are teaching, and of course it is impacting the methods which we are deploying to teach. So technology definitely improves, you know, education in various aspects. It makes it accessible, like sir was mentioning that he is catering to 2.5 lakh students. Now to cater to this scale, it was not imaginable maybe 15 years back, but now technology has allowed to do that. So I think it's really being important for any university, any institution to make technology as a biggest enabler. So Palaksha definitely is one of the pioneers in tech education, and we are really trying to, as our slogan says, reimagine tech education. So we are changing the way we have been teaching digital education, technology education, and making it an essential part of everything we do at Palaksha. So it's the way students learn in the classrooms, whether they have access to curriculum 24/7, whether they have, you know, the curriculum which was not available earlier. So everything is getting really uplifted and elevated with the Is university. That really easy for you to incorporate that? Because new education policy says that if any student in a four-year course, mein, agar, after plus two it starts, so first year if drop off, then certificate you give. Second year है तो आप फिर डिप्लोमा दे दीजिए, थर्ड ईयर है तो फिर आप डिग्री दे दीजिए, और फोर्थ ईयर कंप्लीट है तो फिर आप रिसर्च वर्क पे भी दे दीजिए. क्या उस तरफ चलना वाकई इतना आसान है? क्या स्टूडेंट के पेरेंट्स क्या ये एक्सेप्ट कर पा रहे हैं कि वाकई चार साल में कोई रिसर्च वर्क करके कंप्लीट करके आ जाएगा, यूनिवर्सिटी गया और चार साल में एक रिसर्चर की डिग्री लेकर आ गया, क्या ये पॉसिबल है, और कितने चैलेंजेस आ रहे हैं आपके सामने? नहीं, आसान है या नहीं है, बट जरूरी है. सो द पर्पस ऑफ National education policy is to do what is important for the country. Right. So, अभी जो हमारा जितना भी education system है वो बहुत rigid है. हमने एक degree में admission लिया तो हमें चार साल तक एक ही type के courses को पढ़ना है, भले उसमें से आपके कुछ relevant हो कुछ ना हो. But national education policy आपको allow करता है कि आप वो पढ़िए जो आपको चाहिए और जिसमें आपका interest है.
एंड बहुत बार ये भी होता है कि हम एडमिशन लेते हैं, फर्स्ट ईयर के बाद हमें रियलाइज होता है कि शायद ये एजुकेशन मेरे लिए ठीक नहीं है, मेरे को मैकेनिकल नहीं करना था बट मैंने सोसाइटी प्रेशर में या मेरा रैंक वैसा था तो मैंने ले लिया। तो अभी के फ्रेमवर्क में वो ऑप्शन नहीं है कि आप एक साल बाद उसको चेंज कर पाएं, बट मे बी जब हमारा एजुकेशन पॉलिसी पूरा इंप्लीमेंट होगा तो हमें वो ऑप्शन है कि मैंने एक साल बाद मैकेनिकल के बाद मे बी आई वॉन्ट टू मूव इन टू डेटा साइंस और मे बी आई वॉन्ट टू लर्न फिलोसफी और साइकोलॉजी अलॉन्ग विद मैकेनिकल। तो आई थिंक दैट इज द ब्रॉड पर्पज कि वी मेक द एजुकेशन मोर रेलिवेंट फॉर द स्टूडेंट एंड द सोसाइटी वेन दे आर स्टडी। Right. It is already there in many, many Western countries, developed countries, but now we are trying to adopt that. It will be difficult, there will be challenges because hamara scale bahut bada hai country ka. But definitely it is a very, very good step and will add a lot of value to the skills and the happiness of the students and parents. Mr. Hridesh, again moving back to the national education policy, I just want to know what are the vital issues which are important for the successful implementation of this digital into national education policy. देखिए जब हम डिजिटल की बात करते हैं तो पहला जो स्टेप है वो है enabling factors, ठीक है। जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया था, हमने बैंकिंग और पेमेंट सेक्टर में हम फुली डिजिटाइज हो गए तो दो चीजें पीछे से हुई, बैकबोन जो है एक आपका स्मार्ट इंटरनेट, उसके ऊपर स्मार्टफोन और उसके ऊपर वो जो ऑपरेटर्स, चाहे वो पेटीएम था, गूगल पे था, वो थर्ड पार्टी ऐप आई, तो एक पूरा इकोसिस्टम डेवलप हुआ जहां गवर्नमेंट ने रोल प्ले किया, यूपीआई इंट्रोड्यूस हुआ, तो एक कलेक्टिव एफर्ट था। ऐसे जब हम एजुकेशन की बात करेंगे तो अभी ग्रासरूट लेवल चैलेंजेस हैं। इनफैक्ट मैं परसों जम्मू ही था और मेरे एक फ्रेंड है जो एयरटेल को हेड कर रहे थे वहां पे, तो मैं उनसे यही क्वेश्चन पूछ रहा था कि भाई कहने को तो हम 5G पर हैं पर मुझे लगता है कई बार हम 2.5 और 3G के बीच में घूम रहे हैं, 3.5 भी हो जाता है कई बार, सो वी आर लकी इफ यू गेट 5G। इज वन ऑफ द मेजर इश्यूज अभी भी रियलिटी में। और हम जो मैं एजुकेशन 4.0 की बात कर रहा हूं और जहां पर जैसे सर ने बोला कि जो डेटा है एजुकेशन वो तब एक्चुअल में जनरेट होगा जब आप रियल टाइम में इंटरनेट से कनेक्ट होंगे, क्योंकि ऑफलाइन डेटा को संभालना इज रियली इम्पॉसिबल जी। अब उसके लिए पहली चीज तो कनेक्टिविटी है। दूर क्यों जाना जी, हमारे खरड़ स्कूल में हमें पता है कि विलार्ड नाम एक ऑपरेटर आता है, आता ही नहीं है। अभी तो मैं मोहाली से सिर्फ 20 किलोमीटर दूर गया हूं जी, 15 किलोमीटर भी नहीं गया। तो ये जो कनेक्टिविटी के इश्यूज हैं, और हमें लगता है कि जिस तरीके से हम 6G की बातें कर रहे हैं और चीजें आ रही हैं, लगता है ये 2-3 साल में, पहली तो ये है जी क्योंकि ये बेस है। राइट। दूसरी जो चीज है वो एक अच्छी चीज जो हुई है वो एक ट्रांसफॉर्मेशन जो मुझे लगता है होगी वो स्मार्ट टीवी के माध्यम से होगी। आज एक 32 इंच का स्मार्ट टीवी 7-8 हजार रुपए का आ जाता है अगर आप अनब्रांडेड ले तो। वो बच्चा जो पहले हम डिजिटल की बात जब करते थे ना, हमारे दिमाग में वो टॉप 5% और 5% स्कूल थे जिनके घर में लैपटॉप था, जिनके पास इंटरनेट कनेक्शन था। आज वो जो मिड ऑफ द पिरामिड है वो स्मार्ट टीवी के थ्रू एक्सेस कर सकता है। तो दूसरी जो चीज है वो ये है कि स्कूल्स में हम डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर को कैसे लेके आए, क्योंकि जब तक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं होगा तो हम इंप्लीमेंट क्या करेंगे। बिल्कुल। तो दूसरी जो चीज है वो इंटरनेट की इंप्रूवमेंट के बाद डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की अवेलेबिलिटी है। और अच्छी बात यह है कि कॉस्ट बहुत ही कम हो गई है अब, मतलब वी आर ऑपरेटिंग एट 1/10 और 1/20 ऑफ द कॉस्ट ऑफ अनेबलिंग डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन। तीसरी चीज जो है इसके ऊपर, जहां पर कंपनीज, लर्निंग रिसोर्सेज, मुझे लगता है कुछ काम हो चुका है लेकिन अभी भी बहुत कुछ बाकी है। हम उस इरा में जी रहे हैं एजुकेशन में। मुझे याद है जब मैं कॉलेज में पढ़ता था तो बैंक में वो कंप्यूटराइज्ड ब्रांच लिखा होता था, तो वहां पे पासबुक को ना डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के नीचे रख दिया जाता था और जब वो टर टर करके प्रिंटिंग करती लगते थे अच्छा ये पासबुक में एंट्री कंप्यूटर ने कर दी। तो हमारी वो जो डेफिनेशन थी ना कंप्यूटराइजेशन की वो थी। तो कहीं एजुकेशन में भी हम सिलोज में काम कर रहे हैं। मदान साहब, कहीं ये लगता है कि हम लोग जिस एरा में थे और उससे ये जो ड्रास्टिक चेंज एकदम से आया जी, बहुत जल्दी आ गया है या बहुत देरी से आया है? मुझे लगता है कि ये बस, वैसे तो कोविड के बारे में बोले तो हर चीज ही नेगेटिव थी जी, पर एक जो अच्छी चीज वो हुई कि इस कोविड ने एक पूरी जनरेशन ऑफ स्कूल्स, स्कूल टीचर्स
और बच्चों को वो एजुकेशन लीप फ्रॉग दे दिया जो लॉन्ग वे जाएगी हमारी इस कंट्री को डिजिटल ट्रांसफॉर्म करने। हमारे वो टीचर जो 55 इयर्स के थे, 60 के भी थे, वो जिन्होंने कभी टेक्नोलॉजी को यूज करने की सोची भी नहीं थी, उन लोगों ने जब ऑनलाइन क्लासेस लेने शुरू की और ये सारा लर्निंग कर्व आई थिंक 2 या 3 महीने में हो गया, वो जो एजुकेशन और हम उसको बोलते हैं, तो इसमें डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन वर्ड हम यूज करते हैं, इट इज डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ एटीट्यूड्स। सो डिजिटल लिटरेसी बहुत इंप्रूव हुई एंड बाउंस आफ्टर जी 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 जी, वो एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो अब हमें पे ऑफ करेगा आने वाले टाइम में। बिल्कुल वडेरे जी, आपके पास तो स्टूडेंट उस लेवल पे आता है जहां अभी विवेक अत्रे साहब भी बोल रहे थे कि 99.9% कैट की अगर हम बात करें तो 90 प्लस तो चाहिए ही चाहिए, 95 प्लस चाहिए, 99 प्लस चाहिए, देन फिर सोचा जाता है कि हाँ क्लियर हुआ और कहीं अच्छे इंस्टीट्यूट में एडमिशन मिलेगा। वहां एक जो ऐसी बैकग्राउंड से बच्चा आ रहा है जिसका एक जनरेशन के साथ इतना गैप है कि एक जनरेशन ऐसी है जो कॉपी पेन पे लिखने वाली जनरेशन, जो बुक्स से याद करने वाली जनरेशन, और उसकी नेक्स्ट जनरेशन आपके पास आ रही है, कहीं ये चैलेंज आता है कि उसे उस लेवल तक ले जाने में, उस 99% तक ले जाने में, और किस तरह से उस चैलेंज को आप एक्सेप्ट करते हैं? नहीं, अब नहीं आता है बिकॉज दिस गैप डजंट एग्जिस्ट, मतलब इट हार्डली एग्जिस्ट, क्योंकि अब क्या है, मैं एक एग्जाम्पल जो हृदेश जी ने बोली, सिर्फ हमने ये देखना है कि कौन कौन से एकेडमिक रिसोर्सेज को कैसे कैसे वो कंज्यूम करता है या उसका एक्सपोजर है। वन इज लेट से ट्यूटोरियल, इट कुड बी स्मार्ट टीवी, स्मार्ट क्लास, व्हाटएवर, यू नो, उसके किस टॉपिक में कितनी एंगेजमेंट है, इजिली यू कैन कैप्चर, चाहे वो क्लोज सर्किट टेलीविजन है, उसकी आपकी उसके फेशियल एक्सप्रेशंस, उसके ईयर मूवमेंट से पता लग जाता है, दिस इज वन। सेकंड इज लैब में सिमुलेटेड जब एक्सपेरिमेंट्स करता है बच्चा, पता लग जाता है आपको उसकी एंगेजमेंट क्या है। थर्ड द मोस्ट एक्यूरेट थिंग इज जब वो असेसमेंट्स, डिजिटल असेसमेंट्स ऑब्जेक्टिव करता है, ठीक है, उससे तो उसका स्किल और सब स्किल लेवल भी पता लग जाता है, प्रीसीडिंग ग्रेड्स का भी, ठीक है। फिर उसके बाद जैसे गेमिफाइड एजुकेशन कंज्यूम करते हैं बच्चे बहुत, ठीक है। अब द मेन इश्यू इज, एज ही राइटली सेड, द एनालिटिक्स ऑफ ऑल दीज रिजाइड इन डिफरेंट साइलोज। ये एनईपी के अंदर अगर आप पढ़ेंगे, एक इनिशिएटिव है सरकार का कि जो भी बच्चा उनके फ्रेमवर्क में, जो स्कूल के फ्रेमवर्क में जितना भी डेटा कंज्यूम हो रहा है, उसकी एआई की एक सेंट्रलाइज्ड रिपोजिटरी हर एक स्टूडेंट की अलग होगी, ताकि फ्यूचर में अगर उसको उसमें से कुछ निकाल के, लेट से हायर एजुकेशन में कोई कोर्स एडटेक कंपनी यूडेमी कोर्सेरा में कुछ करना है, तो वो एक्सपोर्ट कर सके डेटा, ताकि उन्हें पता हो कि पिछले 7-8 साल में इसकी एकेडमिक जर्नी में क्या हुआ है, ठीक है। सो दैट इज, दैट्स रियली अ गर्गेंचुन टास्क आई वुड से, लेकिन अभी तक ये साइलोज में है। तो जो आप बात कर रहे हो कि डिफरेंस कितना है, गल्फ कितना है, आई थिंक दिस इज थिनिंग बाय द डे, ये इतना नहीं है। जितने भी बच्चे आजकल हैं, इंट्यूटिवली टेक्नोलॉजी आती है, इनफैक्ट हम लोग हैं अभी जो समटाइम्स वी स्ट्रगल टू कैच अप विद देम, बट आई थिंक दे हैव ग्रोन ऑन टेक्नोलॉजी ओवर द लास्ट फ्यू ईयर्स, सो आई डोंट सी दैट इशू। टीचर्स का हो सकता है, वी स्ट्रगल विद द टीचर्स दैट आर देयर इन द क्लासरूम, तो वो कई बार नहीं कर पाते। दैट्स व्हाट माय क्वेश्चन वाज, के अभी एक हम जनरेशन एक्स की बात करते थे, वाई जेड, अभी वो है जब अल्ट्रा मैक्स प्रो जनरेशन है, तो अल्ट्रा मैक्स प्रो जनरेशन से जब डील करना, और टीचर्स आपके पास जनरेशन एक्स है या वाई है या जेड प्लस भी हो सकती है, बट अल्ट्रा मैक्स प्रो से उसको डील करना, इट इज सिंपल, द सिंपल पैरल, सिंपल पैरल वुड बी, आज देखिए आप एक्सरेज का ही लेवल देख लीजिए, एक्सरे है, सीटी स्कैन है, एमआर है, अब यू आर टॉकिंग अबाउट कौन डॉक्टर उसको कैसे इंटरप्रेट करता है और कितना यूज करता है, सो द डॉक्टर्स दैट आर कैचिंग अप विद दैट, सो दे आर इन ट्यून विद द लेटेस्ट व्हाट इज हैपनिंग इन द मेडिकल वर्ल्ड, एंड द वंस हु, फिर वो तो हकीम वाला ही काम रह जाता है पीछे अदरवाइज। मूविंग ऑन टू मिस्टर पवन कुमार जी, आफ्टर दिस न्यू एजुकेशन पॉलिसी, द मेनी अब्रॉड यूनिवर्सिटीज हैव ऑल्सो, आई मीन दे हैव देयर कैंपसेज इन द कंट्री, सो यू हैव मोर ऑफ द कॉम्पिटिशन। आई जस्ट वॉन्ट टू नो वॉट आर द कोर्सेज विच आर एट पार विद द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन रेलेवेंस,
which are there in the, your university which can cater to the industrial relevance? I think foreign universities opening campuses in India is a very, very welcome step. It's the kind of standard which is being set, right, for our education to go to that level. So it was a long pending development to happen in the country, and it is happening now. I don't think it's going to be a competition. It's really going to be an opportunity for Indian education system also to move towards the best in the world. Now, in terms of curriculum and in terms of courses, I think technology and digital skills are really becoming the most important part of, you know, things which would be needed for future leaders, right? I sort of sometimes summarize the kind of things, if you know, in buckets. So we'll say it's logic, language and laptop. So if you know logic means can you handle data, language is your ability to talk and behave in a certain group and a team, and laptop, are you comfortable working on technology in certain application. So if a student would have these three things, I'm sure he would be competent and capable to work in any profession. So Plaksha also has courses which are really very, very deep in technology. They are sort of the state-of-the-art courses which deploy data science, you know, IoT, all advanced technologies we can think of. They are sort of bringing interdisciplinary, bringing together, you know, in one go. So this is going to become a template for most tech education institutions in the country to follow, and I think that's how the future education, higher education would flow. मदान साहब, जो शुरुआत में एक स्टूडेंट आया, और आज की डेट में तो ये बड़ा एक ट्रेंड है कि 9 CGPA या 10 CGPA, मतलब अभी कुछ दिन के बाद वो टाइम आएगा जब लोग देखेंगे, पिक्चर्स आएंगे पूरा पूरा फ्रंट पेज पे कि हमारे इतने स्टूडेंट 10 CGPA पे हैं. उस रेस में बच्चे को एक ईज भी फील हो, जिसका 10 CGPA नहीं आया या जो 6 या 7 पे रह गया और उसके पास अदर क्वालिटीज हैं, उसके लिए किस तरह का फ्रेमवर्क होना चाहिए, किस तरह का काम होना चाहिए इस रेस से, उसमें उसे एक बूस्ट करने के लिए कि यस यू आर आल्सो गुड व्हाइल यू आर एट 7 देन यू आर गुड. सर अनफॉर्चुनेटली इंडिया में हमारे पास जो नंबर्स है ना, देखिए हमारा जो चैलेंज है जब हम बाहर की बात करते हैं, अब्रॉड की बात करते हैं, तो वहां पर एक होलिस्टिक पर्सनैलिटी को देखा जाता है किसी भी एडमिशन में. तो वी कॉल इट, वहां पर बहुत ही सब्जेक्टिव क्राइटेरिया है किसी भी सिलेक्शन प्रोसेस के लिए. इंडिया में हम सिर्फ ऑब्जेक्टिविटी पे काम करते हैं, एक नंबर है, एक IIT का रैंक नंबर है, आपका 50,000 आ गया, 25,000 आ गया तो आप हैं, 25,001 आया तो आप नहीं है. अब मुझे इसका कम से कम इमीडिएट कोई सॉल्यूशन दिखता नहीं है. उसके दो रीजंस हैं. अगर हम पहली बात तो होलिस्टिक डेवलपमेंट की बात भी करें तो कुछ ना कुछ करप्शन कहीं ना कहीं इनबिल्ट हो जाती है, कोई नकली सर्टिफिकेट आ जाएगा. देखिए चैलेंजेस है, रियल ग्रास चैलेंजेस है पहला. दूसरा, अगर वो आ भी गया तो जब हम इवैल्यूएशन की बात करेंगे फिर वहां सब्जेक्टिविटी है, क्योंकि सब्जेक्टिविटी किसी ने आपका ऐसे पढ़ा, किसी को अच्छा लगा, किसी को बुरा लगा. वो जो इंडिया में प्रेशर है नंबर्स का, वो जल्दी इस चीज को होने नहीं देगा. लेकिन एक थोड़ी अच्छी चीज हुई है, जो आपने ग्रेड्स की बात की, तो जो ये गवर्नमेंट ने NEP के बाद बोला वन नेशन वन टेस्ट, और जब ये CUT इंट्रोड्यूस हुआ, बल्कि मैं प्रिंसिपल्स बहुत सारों से मिल रहा हूं अराउंड CUET, तो अभी भी लोगों को लगता है कि ये सिर्फ एक ह्यूमैनिटी और कॉमर्स का पेपर है, पर ये सिर्फ ह्यूमैनिटी कॉमर्स का पेपर नहीं है, इंजीनियरिंग कॉलेज भी इसके अंदर आ गए हैं. और वेरी सून, क्योंकि स्टेट के अंदर एजुकेशन अडॉप्शन में टाइम लग रहा है, लेकिन ये बहुत अच्छी मूव है. कुछ इसके प्रॉब्लम्स भी और सॉल्यूशंस भी हैं जी. आप देखिए CUET के इंट्रोडक्शन के बाद दिल्ली यूनिवर्सिटी में सबसे बड़ा गेनर कौन था? बिहार यूनिवर्सिटी. बिहार यूनिवर्सिटी का बच्चा यूजली आपको, जिसने हिंदी मीडियम से पढ़ाई किया हो, आपको स्टैंड स्टीफन या LSR में नहीं मिलेगा, जो आज जा पा रहा है. लेकिन NEP के चैलेंजेस भी हैं सर. मैं एक न्यूज पढ़ रहा था कि तमिलनाडु के कुछ बच्चों की एडमिशन हो गई दिल्ली के टॉप कॉलेज में और वो सारे फेल हो गए, क्योंकि वो तमिल मीडियम से आए थे और बाद में वो इंग्लिश मीडियम में वहां पर अडॉप्ट ही नहीं कर पाए. तो ये चैलेंजेस हैं. लैंग्वेज बैरियर इज लैंग्वेज बैरियर है. तो NEP बहुत एक बड़ी है, लेकिन मुझे लगता है कि ये जो
अगर आप जो सीयूटी का पेपर है ये नंबर्स की बात नहीं करता, ये सिर्फ स्किल की बात करता है, और कोशिश हो रही है कि आपके अगर नंबर चाहे कमा रहे हो लेकिन आपका अगर बेसिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ द कॉन्सेप्ट अच्छी है तो आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम क्लियर कर जाते हैं। और हमारा एक्सपीरियंस भी रहा है कि कई बार जरूरी नहीं है कि टॉपर ही कॉम्पिटेटिव एग्जाम क्लियर करता है, एक बच्चा जिसकी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग अच्छी है वो क्लियर कर पाता है, तो वो एक वेलकम मूव है जी। जी बहुत शुक्रिया देश मदान जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, कमल वडेरा साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अर्पण जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, ओवर टू यू सर। थैंक यू सो मच सर फॉर योर वैल्यूएबल इनसाइट ऑन दिस टॉपिक, प्लीज स्टे ऑन द स्टेज। आई रिक्वेस्ट माय कलीग ज्योति कुरन एंड गगनदीप चौहान टू प्लीज फेलिसिटेट आवर गेस्ट। वी हैव रिदेश मदान को फाउंडर हिट बुलसाई, Mr. Kamal Vadera, CEO, founder, TCY Online. Mr. Pavan Kumar, Associate Director, Palaksha University. Mr. Pavan Kumar, Associate Director, Palaksha University. Thank you so much.